अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हैं आप? जी, आपने बिल्कुल सही थंबनेल देखा है। 33,000 का फ्रॉड कुछ दिन पहले। अब सीन कुछ ऐसा होता है कि भाई मुझे ना एक कॉल आती है कि भाई मैंने ना आपके अकाउंट में ना कुछ पैसे भेज दिए हैं जैज़ कैश के अंदर गलती से। मैंने कहा भाई मुझे कोई मैसेज रिसीव नहीं हुआ, हम आप कह रहे हो ये है वो तर्जों पे आ गया, कहता है यार भाई मैंने भेजे हैं ये है वो है। मैंने इग्नोर कर दिया। मैंने कहा अच्छा ठीक है, मैं देख लेता हूँ। तो मैंने फिर अपने काम शाम में लग गया। मुझे नहीं कोई आइडिया और भूल गया शायद मैं। आधे घंटे पर दोबारा कॉल आई, रो रहा है बकायदा, वो बंदा रो रहा है यार आपकी मेहरबानी। मैं कहा मुझे कोई मैसेज नहीं आया। मैंने देखा उसके ऊपर तो मुझे कुछ नहीं आया, आपको ना मिस्टेक हुई है। कहता भाई आपको कोड भेजा, आप चेक कर लें, आपको कोड आया हुआ ये है वो। मैंने कहा अच्छा मैं देखता हूँ। मैं थोड़ा बिजी था, मैंने फिर ना उसको इग्नोर कर दिया। तो जब मैंने इग्नोर किया ना तो थोड़ी देर बाद फिर मुझे मैसेज करना शुरू हो गया, सर आपकी मेहरबानी, मेरा बच्चों का मसला, मेरे पास 500 रुपया था वो आपको सेंड हो गया, आपकी मेहरबानी मुझे वापस कर दें ताकि मेरा मामला भी सेट हो जाए। मैं आपका यार अच्छा चलो ठीक है मैं देख लेता हूँ। मैंने देखा कि मेरे अकाउंट के अंदर कोई पैसे पूसे नहीं आ रहे। तो मुझे मैसेज आया हुआ जैज़ कैश की तरफ से कि आपको पैसे रिसीव हो गए हैं, ऐसे ना रिसीव हो गए हैं। तो मैं कह रहा हूँ अरे वो लिखा था जैज़ कैश /BPE कुछ ऐसा लिखा था। तो मैंने हेल्पलाइन पे कॉल भी नहीं की। तो मैंने ऊपर एक कोड लिखा था, कहने सर आप मुझे काइंडली कोड बता दें ताकि मैं ना आपको आके वो मैं अपना पैसे पूछे ना आपको वो रिवर्स हो जाएंगे मेरे ना। मेरी भी अकल नहीं काम की, मैंने उसको ना कोड शोड बता दिया। कोड बताया तो थोड़ा सा टाइम निकला तो मुझे मैसेज आता है कि 33,000 रुपीज़ डिडक्शन ऑन योर अकाउंट। मैंने कहा ये क्या हो गया। मैंने जैज़ कैश पे उसी वक्त कॉल की तो उन्होंने कहा कि आपने भी डिडक्शन किया। मैंने कहा मैंने तो कुछ किया नहीं भाई, कौन सी डिडक्शन। तो वो कहते हैं कि सर आपके अकाउंट से हुई है। मैंने का मकसद यह है कि भाई अगर जैज़ कैश से अगर आपको कुछ मैसेज आए तो पूरा जैज़ कैश लिखा होगा या 4 डिजिट का कोई मैसेज होगा जिसके नीचे लिखा होगा कि आप रिप्लाई नहीं कर सकते, ना रिप्लाई की ऑप्शन देता है। तो काइंडली आप ना स्कैम से बचें। मेरे साथ तो हो गया, चलो काफ़ी हो गया, 33,000 का मुझे लोन लगा है। बाकी अवेयरनेस रखें, ऐसे कि हर एक पे ट्रस्ट ना किया करें। अल्लाह हाफिज़।